सूरज की सुनहरी किरणें घने हरे जंगल पर चमक रही हैं। पक्षी चहक रहे हैं और जानवर शांति का आनंद ले रहे हैं। तभी अचानक आ छी तेज आवाज से पेड़ हिल जाते हैं और सब चौंक जाते हैं। यह है एली हाथी, जिसे रुक रुक कर छींक आ रही है। जानवरों की प्रतिक्रिया। बंदर शाखाओं से गिर पड़ते हैं, तोते हवा में डगमगाते हैं और शेर की अय्याल हवा में उड़ जाती है। तोता पॉली पूछता है, एली, क्या तुम ठीक हो? एली अपनी सूंड से सूंघते हुए कहती है, मुझे नहीं पता, मैं छींक क्यों रोक नहीं पा रही। जानवर एली की मदद के लिए इकट्ठा होते हैं। पॉली पत्तों से पंखा झलता है, लेकिन इससे एली की छींक और तेज हो जाती है। बंदर चुटकुले सुनाकर हंसाने की कोशिश करता है, लेकिन एली और जोर से छींके मारती है। तभी धीरे धीरे डॉक्टर कछुआ आता है और कहता है, एली, एक फूल के पास जाकर अपनी सूंड से हल्की सांस लो और फिर धीरे से फूंक मारो। एली फूल को सूंघती है और आह, आह, प्यूं, छींक बंद हो जाती है। सभी जानवर खुशी से ताली बजाते हैं। एली हंसते हुए कहती है, तुम सब दुनिया के सबसे अच्छे दोस्त हो। तभी एक हल्की गुदगुदी फिर होती है। सभी जानवर संभलते हैं, लेकिन इस बार एली हल्की सी आह, छी करती है और बस पत्तियां हल्के से सरसराती हैं। सब मिलकर जोर जोर से हंसते हैं। सच्चे दोस्त हर परेशानी में साथ खड़े होते हैं, चाहे वह छोटी हो या बड़ी। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले